हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे। तो मैंने कहा भाई चलो वीडियो की शुरुआत कर देते हैं। और आज मैं छोटा सा वीडियो लेके आई हूँ। प्लीज़ अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबाइएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात क्लियर करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरे कई यूट्यूबर्स फ्रेंड हैं। मैं हर किसी को नहीं कह रही, कुछ ही हैं उनमें से जो मुझे स्पैम कमेंट करते हैं, या मैं मानती हूँ या तो ऐसा होता है वो लोग ऐसे करते होंगे, वीडियो देखते होंगे और शुरू में ही मेरे को कमेंट कर देते हैं, जिससे वो स्पैम में चला जाता है। और फिर मुझे उस पर कमेंट में देखते नहीं मिलता, लेकिन अगर चेक करते तो कमेंट सेक्शन स्पैम में दिखते हैं। तो प्लीज़ मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगी, कोई भी मेरा वीडियो देखे तो पूरा कम से कम हाफ देखे, नहीं तो फुल देखे तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और बस मैंने अब यही कहना था। तो अगर आप चाहोगे तो मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दे दूँगी, अगर किसी को चाहिए है तो। ये मैं झूठ नहीं बोलूँगी किसी के लिए भी। और मैंने कहा चलो भाई, अब आपको पता भी है कि मैंने क्या बोल रखा है कि मैं जितनी वीडियो आएंगी मेरी, अब रिक्वेस्टेड वीडियो ही लाऊंगी मैं। और रिक्वेस्ट आपकी पूरी करना मेरा फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि रिक्वेस्ट ब्लॉगिंग करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मैं सब चाहती हूँ पहले कि मैं रिक्वेस्ट भी पूरी करूँ, और रिक्वेस्ट कर रही हूँ पूरी। तो चलिए आज का जो वीडियो है, और अच्छा लगे तो इन्जॉय करना, और लाइक करके सब्सक्राइब करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबाइएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे मसाले के साथ। इसे देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि क्या है ही। तो आप देखते हैं, चलो ये चैलेंज कैसे मैं करती हूँ और कितना भयंकर होने वाला है ये चैलेंज। तो चलिए। प्याज के और मिर्च लग गई सब्जी में, मुझे पता। और इस पे तो बस दो ही आई हैं, एक बार लगा देते हैं। आंसू आ गए, ठीक दो ही आई हैं। एक बार लगा के देखती हूँ। नहीं आई बिल्कुल भी, मुझे तो सिर्फ दो ही आके रहेगी, बस रोना ही आ रहा है। आंसू आ गए और कुछ नहीं आया, ठीक तो भाई नहीं आई। तो ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है, इसे करना तो बेकार है भैया। मसाले वाला वास्तव में जिसने कहा था वो सोच के ही कहा होगा, मसाले वाला चैलेंज करके दिखाओ, रुलाना होगा उसे मुझे। तो चलिए, आज का अंदर तो दिक्कत हो गई है,
रास्ते में बहुत ज़्यादा हार्ड है, बहुत अंदर से दिक्कत हो रही है। तो अब तो मैं कहूँगी भैया कोई भी चैलेंज ना करे, क्योंकि ज़्यादा हार्ड है ये। और चलिए, आज का वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर।